तो दोस्तों रेडी हो जाइए, आज होने वाला है FND F7700X वर्सेस सोनी A7D40 का डिटेल पे बैटल ग्राउंड। दोस्तों यार आप लोगों की बहुत ज्यादा डिमांड आ रही थी कि यार इन दोनों के बीच में बैटल ग्राउंड करिए। सो यार फाइनली आज आप लोगों की डिमांड के हिसाब से हम आपके लिए ये बैटल ग्राउंड लेकर आ गए हैं। एंड दोस्तों आज हम बिल्कुल ब्रांड न्यू पीस को खोलेंगे एंड उसके बाद ही इन दोनों का साउंड डेमो आपको देंगे। सो इस वीडियो को आपने पूरे डिटेल पे देखना है एंड प्लीज अपने हेडफोन्स का यूज करेगा, तभी आपको एग्जैक्ट में साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। एंड दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स के डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में जानना होगा तो मैंने दोनों मॉडल्स की आपको अनबॉक्सिंग वीडियोस दे रखी है, आप प्लीज अनबॉक्सिंग वीडियोस को देख लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में दोनों मॉडल्स के अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक दे दूंगा। एंड दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना होगा तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। सो यार वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए दोस्तों D40 को खोल रहे हैं, उनको ब्रांड न्यू पीस को खोल रहे हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों यार हमारे सर खोल रहे हैं सारे स्पीकर्स को, जैसा कि मैं आपसे बोल रहा था ना, बिहाइंड का सारा सीन हमारे सर संभालते हैं। सर इनने नया चैनल खोल रखा है, जाके जरा सपोर्ट दिखाओ, वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। सर क्या कहना चाहोगे? सब्सक्राइब कर लो बस, सब्सक्राइब यार जो है हमारी सही बात है। तो दोस्तों हमने इन्हें पूरा कनेक्ट कर लिया है, अब आपको इन पर साउंड डेमो दे देते हैं, आप एंजॉय करिए, बाकी अपने हेडफोन्स का यूज जरूर करिए। Round 1. Stopping us, fly without boarding pass. Couldn't catch me, I've been moving fast. Ain't no stopping us, fly without boarding pass. Couldn't catch me, I've been moving fast. Right where they know, liars, right where they wanna show. Singers, sing what they told, but I know you got something else. Right where they know, liars, right where they wanna show. Singers, sing what they told, but I know you got something else to say. Marvin Devine, Hoover, Axel, and you know how we do. You know what time it is. Marvin Devine, Hoover, Axel, and you know how we do. Round 3. Touch me, touch me, touch me, no more.
Round 3. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. Not a day's delusion. Round 4. Didn't even get to pause. दोस्तों कैसा लगा आपको बैटल ग्राउंड, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार आपको बहुत अच्छे तरीके से पता लग गया होगा इन दोनों मॉडल्स में हमें एक्चुअल पे किस मॉडल पर ज़्यादा बढ़िया साउंड आउटपुट मिल जाता है। सो मुझे अपना एक्सपीरियंस जरूर से कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों अपना लाइव एक्सपीरियंस शेयर करने से पहले मैं आपसे यार एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, इस तरीके के बैटल ग्राउंड्स आपको और कोई भी चैनल पर देखने को नहीं मिलते। सो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों बहुत मेहनत लगी है एंड आप लोगों को भी यार इस वीडियो पे पता लग गया होगा कि यार बैटल ग्राउंड बनाने में कितनी मेहनत लग जाती है। सो आप लोगों से यही यार प्लीज़ सपोर्ट करिएगा। चलिए अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दोनों मॉडल्स के टोटल पावर आउटपुट बता देता हूँ। दोस्तों दोनों मॉडल पर हमें 80 वॉट्स RMS का साउंड आउटपुट मिल जाता है। सो आउटपुट के हिसाब से कंफ्यूजन भी बहुत ज़्यादा है कि यार कौन सा परचेस करें, सोनी का परचेस करें, FND का परचेस करें। तो दोस्तों मैं आपको टू बी ऑनेस्ट बताता हूँ, स्पेसिफिकेशन के हिसाब से देखें तो यार FND अभी की बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि इस पर हमें ब्लूटूथ का लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है 5.0, LED डिस्प्ले मिल जाता है, बेस एंड ट्रेबल कंट्रोलर भी मिल जाते हैं। साथ में दोस्तों हमें इस पर ऑप्टिकल इनपुट पोर्ट भी मिल जाता है, जो कि हमें सोनी A7D40 पर नहीं मिलता है। तो स्पेसिफिकेशन वाइज तो आप सबको पता है कि यार FND F7700X क्लियर विनर है। अब दोस्तों यार साउंड क्वालिटी के हिसाब से भी मैं आपको बताऊं ना, क्लियरिटी में, वोकल्स और इंस्ट्रूमेंट में हमें FND पर बहुत ही बढ़िया साउंड परफॉर्मेंस लगा है। मतलब यहाँ पर D40 इसको मैच नहीं कर पाता है। इस मॉडल की जो साउंड है हमें और जो FND के मॉडल्स आते हैं उससे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस में लगती है। मतलब वहाँ पे आपको कोई भी कमी नहीं मिलने वाली है मेरे हिसाब से।
अब बात कर लेते हैं दोस्तों लाउडनेस की। यार लाउडनेस में मुझे दोनों का जो परफॉर्मेंस था वो बराबर का लगा, मतलब ऐसा नहीं कहेंगे कि यार ऐसे D40 का ही ज़्यादा बेटर है या FND F7700X का ही बेटर है। दोनों का जो लाउडनेस परफॉर्मेंस है वो बराबर का ही है। बेस क्वालिटी भी दोस्तों मैं बहुत हद तक कहूँगा कि यार सेम ही है, बट अगर थोड़ा क्लियर एंड डीप बेस की मैं अगर बात करूँ तो यहाँ पे मुझे FND का ज़्यादा बेटर लगा है। सो मेरे हिसाब से दोस्तों फुल एंड फाइनल आंसर यही है इस प्राइस पॉइंट में। एंड अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं FND एंड सोनी में तो आपको FND F7700X को परचेज कर लेना चाहिए, वो अभी के टाइम में द बेस्ट ऑप्शन है। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। एंड दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना होगा तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की ID का लिंक दे दूंगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।